तो हेलो दोस्तों, मैं आ गई राधा सिंह आप लोगों को अपनी इलाके की अपनी लुक दिखाने। तो देख लीजिए यहाँ की लुक कैसा लग रहा है। तो आप लोग बताइएगा कमेंट में मेरी एरिया मेरी लुक कैसी लग रही है। देखिए बहुत ही शानदार। ओके गाइस, तो आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा हमारे चैनल को सपोर्ट कीजिए और क्या बोलते हैं मेरे फेसबुक आईडी को फॉलो कीजिए। तो अच्छा पर देखने को मिलेगा ऐसे खेती, इधर से गलियाँ और इधर से कृषि विभाग यानी कि खेती। तो हरा भरा खेती। मेरे पास तो है नहीं फसल, तो मेरे पास खेत है ना कुछ है, लेकिन देख के मुझे बहुत ही सुकून मिलती है। ऐसे देखिए इधर के प्लाटे देखिए कितने ही अच्छा लग रही है। ये है हमारी लुक कचनी मोड़ नहर रोड की। और आप लोग बताइए कि आप लोग हमारे यहाँ की लुक देखकर कितने ही लोग खुश हैं और कितने ही दुख में। तो कमेंट में आप लोग भाई अपना अपना पोस्ट करके नाम करके ज़रूर रोस्ट कीजिएगा, ताकि हमें पता चल सके कि कहाँ कहाँ से हमारे वीडियो को देखते हैं और कितने ज़्यादा प्यार करते हैं हमसे। थैंक यू दोस्तों, और थैंक यू मेरे बहनें मेरे भाई। तो ज़्यादा से ज़्यादा फॉलो कीजिएगा, लाइक कमेंट शेयर कीजिएगा मेरे आईडी को। जैसे एक वीडियो को आप लोगों ने, उसमें तो मेरे तो उम्मीद ही नहीं थी कि इतना वीडियो भागेगी मेरी, लेकिन वो तो बाप रे छा गई। तो मुझे दुलार और प्यार इस बात पे दीजिएगा कि रील्स एक क्रिएटर के माध्यम से। थैंक यू दोस्तों। तो आप लोग बता देना चाहते हैं कितना बड़ा खेती हरा भरा देख के मेरी दिल को मेरे जान को हरा भरा जैसे लगता है। लेकिन देखिए ये मेरे पीछे की बैकग्राउंड है, इधर मेरी देखिए घर, ये मेरे घर का लुक है। उबड़ खाबड़ ज़िंदगी में अपनी लाइफ ऐसे आराम से जी रहे हैं। तो दोस्तों एक बात और बताना है मैं आपसे कि अभी तो ड्यूटी से आई हूँ, खाना नहीं खाई हूँ, शक्ल से ही पता चल रहा होगा। और तबीयत यानी कि बहुत ख़राब है, समझ नहीं आती क्या खाऊं क्या नहीं। हो गया फिर भी कर लेती हूँ। इधर मेरी सासू माँ देख लीजिए, देवासी गौड़ समाज से हम लोग हैं, ठीक है। जिससे नहीं पता होगा उन्हें बता देते हैं, हम लोग गौड़ जाति से हैं। गौड़ जाति से मेरी सास भी बिलोंग करती हैं, मेरे हस्बैंड अंदर हैं, लेकिन वो तो मेरी वीडियो में आती ही नहीं। तो आप लोग कितने गौड़ समाज से हैं मुझे ज़रूर कमेंट कीजिएगा। ओके, का खाए की मम्मी तब रात आंद भूखे रहने नहीं बनाई खाना।